हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हमारे न्यू वीडियो के साथ तो आज हम अनबॉक्सिंग करें Akasaki SBox म्यूजिक इन हैंड। सो लेट्स स्टार्ट। पहले मैं आपको इसके स्पेसिफिकेशंस बता दूं। स्मार्ट हैंड हेल्ड वायरलेस स्टीरियो पोर्टेबल डिज़ाइन, FM कनेक्शन एंड इंटरनल FM एंटीना, बैटरी कैपेसिटी 300 mAh, लिथियम बैटरी, स्पीकर 3 ohm 2W, वायरलेस रेंज 10 m। जैसे कि आप देख सकते हैं। चलिए इसको खोलते हैं। तो मैंने इसको निकाल लिया, इसके कवर, इसका एक प्लास्टिक कवर भी निकालते हैं। ये आपको USB कॉर्ड मिलेगा चार्जिंग के लिए। ये स्पीकर बड़ा प्यारा लगता है। पीछे 2 स्पीकर है। ये ऑन ऑफ सिस्टम, बैकवर्ड फॉरवर्ड। ये कैमरा जो आप अगर इसको दबाओगे तो अपने आप फ़ोटो क्लिक हो जाएगा। और एक कॉल सिस्टम, यहाँ पे लाइट जलेगी आपके चालू के लिए। तो चलिए इसको ऑन करके देखते हैं। इसको आपको प्रेस करके रखना है। ब्लूटूथ मोड। अभी इसको खड़े करके देखते हैं। मेरा फ़ोन है, मैंने ब्लूटूथ ऑन किया, यहाँ से कनेक्ट हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। पैड हो गया। मैं अभी देखिए इसमें बैटरी 90% है, इसमें ये भी दिखाता है। अब इसको सॉन्ग प्ले करके आपको एक दिखाता हूँ। सिर्फ बजे किया है। साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी। बहुत अच्छा बजता है। अगर थोड़ा लो किया है इससे अच्छा, वरना भी अच्छा नहीं बजता। इसको बंद कर रहा हूँ। होप यू गाइस वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।